بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر اللهم صل على محمد وآل محمد روز ولادت حضرت العمراء مادر حسن الحسین اور زینب القصور اور ساتھ ساتھ روزِ مادر کی مناسبت سے آپ سبھی حضرات خدمت میں مبارکباد پیش کرتا ہوں اور آپ سبھی کی جانب سے تمام شاعران جہان علماء مراجع بالخصوص وارث حقیقی حضرت زہرا امام زمانہ رحمت اللہ سورہ سورہ کوثر مشہور قرآن مجید کا سورہ جو بچے بچے کو یاد ہے. ظاہری ترجمہ اس کا یہ ہے کہ رسول ہم نے تمہیں کوثر عطا کیا. عربی میں کثیر کے بھی معنی زیادہ کے ہیں، کوثر کے معنی بھی زیادہ کے ہیں، لیکن وہ زیادہ جسے انسان گن سکے، کاؤنٹ کر سکے، اسے کثیر اور کوثر کہا جاتا ہے. مثال کے طور پر ایک بہت بڑا پانی کا ٹینک، فرض کریں 10,000 لیٹر پانی کا ٹینک کم نہیں ہے، 10,000 لیٹر پانی کم نہیں ہے، زیادہ ہی ہے، لیکن پھر بھی گننے کے قابل ہے، معلوم ہے، اس کا ایک اندازہ ہے کہ ہاں یہ ٹینک 10,000 لیٹر کا ہے، یہ کثیر ہے. اسی طریقے سے کوثر بھی گنا جا سکتا ہے، لیکن ہم کہیں سمندر کا پانی تو پھر اسے ہم لیٹر کے ذریعے سے گن نہیں سکتے کہ کتنا وہ پانی ہے. تو شہزادی کو کثیر نہیں کہا گیا ہے اور کوثر بھی نہیں کہا گیا، بلکہ الکوثر کہا گیا. ایک الف اور لام کا اضافہ ہوا ہے، تو الکوثر کا معنی یہ ہوگا کہ وہ کثرت جسے گن نہ سکے، شمار نہ کر سکے. تو اب دنیا والوں کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ جس فاطمہ کے ایک لقب کا ترجمہ دنیا والے نہیں کر سکتے نہ، تو پھر اس ذات کی تعریف کی حد کیا معین کر سکتے، اس ذات کو کون بیان کر سکتا ہے. تو خداوند عالم کہہ رہے کہ ہم آپ کو ایسا خیر کثیر عطا کر رہے ہیں کہ پھر اسے گن نہیں سکتے. اچھا، آگے بڑھ کر کیا، فصل لے ربی کیا ونحر، ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا، تو خدا بند عالم کہہ رہے کہ آپ نماز پڑھا کریں، عبادت کیا کریں. فصل لے امر کا صیغہ ہے، اتنا ہی نہیں بلکہ ونحر اور قربانی دیا کریں. ونحر یعنی نہر، اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ بڑی قربانی، جو سب سے مہنگی قربانی ہے، اس زمانے میں اونٹ بنسبت بھیڑ بکری اور بیل کے زیادہ قیمت تھی. تو یہی کہا جا رہا ہے کہ آپ قربانی کیا کریں، بڑے جانور کی یعنی اونٹ کی قربانی آپ کیا کریں. اگر ہم سورہ مزمل کو دیکھتے ہیں تو خدا بند عالم وہاں کہہ رہے یا ایہا المزمل قم اللیل الا قلیلا، اے میرے حبیب آپ رات بھر عبادت کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں، تو میں آپ سے کہتا ہوں، خداوند عالم کہہ رہے کہ قم اللیل، آپ رات بھر عبادت کریں، الا قلیلا، مگر تھوڑی دیر آرام بھی آپ کر لیا کریں. مسلسل آپ عبادت کرتے ہیں، تو خداوند عالم رسول خدا کو کم عبادت کے لیے کہہ رہے ہیں، لیکن جب شہزادی جیسا عطیہ خداوند عالم نے دیا ہے تو حکم دے رہا ہے کہ میرے لیے عبادت کرو، شکرانے کے طور پر. فصل لے ربی کا بدھا،
और फिर इन्ना शानिअका हुवल अबतर, इसका ज़ाहिरी तर्जुमा यही किया जाता है कि बेशक तुम्हारा दुश्मन बे औलाद रहेगा। असल अबतर के मानी दुम बुरीदा जानवर को कहते हैं, यानी वो जानवर जिसकी दुम ना हो। तो ये इसलिए ताना दिया जाता था कि अब रसूल के बाद रसूल का कोई बेटा नहीं है तो रसूल की नस्ल यहीं पर मुनक़ता हो जाएगी। लेकिन खुदा बंदे आलम ने शहजादी कौनैन के ज़रिए से रसूल की नस्ल को आगे बढ़ाया। तो कह रहा है कि वो लोग समझते हैं कि आपकी नस्ल मुनक़ता हो गई, लेकिन हम आपको फातिमा दे रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि आपकी नस्ल कभी मुनक़ता नहीं होगी, बल्कि तुम्हारा दुश्मन बे औलाद रहेगा। यानी जो ताना देंगे, आज ताने कस रहे हैं, तंज कर रहे हैं, उनकी नस्लें बर्बाद हो जाएंगी, लेकिन तुम्हारी नस्ल क़यामत तक जारी और सारी रहेगी, है ना। तो अबतर का एक माना तुम्हारी नस्ल बे औलाद। दूसरा ये कि अबतर यानी इंसान का हदफ ना मुकम्मल रहे, उसे भी अबतर कहा जाता है। एक मिशन लेके एक आदमी उठता है लेकिन वो मिशन में कामयाब नहीं होता तो उसे कहा जाता है अबतर। तो रसूल के बारे में अबतर इसलिए कहते थे कि हिदायत करने वाला रसूल है, रसूल के बाद हिदायत का सिलसिला मुनक़ता हो जाएगा उसकी औलाद ना होने की वजह से। लेकिन फातिमा के ज़रिए से नस्ल इमामत को रख कर खुदावंद आलम ने बताया कि ना तुम्हारी औलाद का सिलसिला रुकेगा और ना ही हिदायत का सिलसिला रुक सकता है। अच्छा, अब देखें कुरान मजीद दो मरतबा पैगंबर के ऊपर नाजिल हुआ है, एक दफ़ई और एक तदरीजी। यानी क्या, एक मरतबा माह मुबारक के रमज़ान में पूरा कुरान कल्ब पैगंबर पर नाजिल हो गया, उसे नुज़ूल दफ़ई कहा जाता है। और एक मरतबा क्या है, धीरे धीरे मुनासिबतों के एतबार से, कभी कुछ आयतें, कभी एक कुछ छोटा सूरा, है ना, इस एतबार से धीरे धीरे मुनासिबतों के एतबार से कल्ब पैगंबर पर कुरान नाजिल हुआ। तो कुरान इतनी अजमत के बावजूद पैगंबर के ऊपर नाजिल हुआ, यानी ऊपर से नीचे आया, खुदा की जानिब से रसूल के पास आया। लेकिन फातिमा जहरा को जो अल्लाह ने दिया है तो ये शहजादी को नाजिल नहीं किया, कह रहा है कि आपना, हमने आपको अता किया है। तो खुदा बंदे आलम कुरान को जिब्राइल के जरिए से नाजिल किया, लेकिन नूर फातिमा को देना हो तो उसको नाजिल नहीं किया, बल्कि खुद रसूल को मेराज पर बुलाया, खुद अपने पास बुलाकर नूर फातिमा को दिया है। तो इससे शहजादी की अजमत का बहरहाल पता चलता है। तो दो लकब बहुत ही जल्दी, आज जो बहुत ज्यादा लोग इसे सुनते नहीं हैं, तो एक लकब है कव्वामा, शहजादी कौनैन का एक लकब कव्वामा है। कव्वामा यानी बहुत ज़्यादा इबादतों को अंजाम देने वाली, हर इबादत का हक अदा करके जो इबादत को अंजाम देती है उसे कव्वामा कहा जाता है। यानी वो इबादत जिसमें सिबाते कदम, इंसान साबित कदम रहकर इबादत जो अंजाम देता है उसे कव्वामा कहा जाता है। तो इसका ताल्लुक क्या है शहजादी की ज़ात से, तो शहजादी बहरहाल इतनी साबित कदम रही अपने बाप के साथ तमाम इबादतों में और बाप के बाद मौलाए कायनात के साथ कि खुद मौलाए कायनात ने तारीफ़ किया था शहजादी की। रसूल ने जब पूछा था निअमल आउना तो फी ताअतिल्लाह, या रसूलल्लाह मैंने आपकी बेटी फातिमा को मेरी इबादत के लिए बेहतरीन मददगार मैंने पाया है। अच्छा, तो कव्वामा कहा जाता है यानी हर तरीके से साबित कदम रहने वाली और साबित कदम रहकर इबादतों को अंजाम देने वाली। यहाँ पर शहजादी की अजमत देखें, इसी लकब के साये में कि 6 साल की उम्र, बल्कि उससे भी कम उम्र में पैगंबर इस्लाम जब तबलीग करने जाते थे दीन मुबीन इस्लाम की, तो नतीजा यह होता था कि लोग रसूल पे पत्थर बरसा रहे हैं, कोई
कूड़ा करकट रसूल के ऊपर फेंक रहा है, रसूल जख्मी होकर घर आते हैं, जगह जगह पर लहू लहान होकर आते हैं। तो कम सिनी के आलम में शहजादी आगे बढ़ती हैं, रसूल के जख्मों का मरहम के अहतमाम करती हैं, फिर रसूल के साथ शफ़क़त से ऐसे पेश आती हैं कि खुद रसूल ने ये कहा था कि ये मेरी सिर्फ बेटी नहीं है बल्कि ये बाप की भी माँ है, है ना। यहाँ तक अच्छा, अभी रसूल आए हैं, शहजादी जख्मों का मरहम तैयार करके जगह जगह पर जो जख्म लगे हुए हैं उसकी मरहम पट्टी कर रही हैं। जैसे ही ये काम खत्म होता है दोबारा अल्लाह के रसूल तबलीग के लिए निकल जाते हैं। शहजादी कहती बाबा अभी अभी तो आप आए हैं, इतने जख्म हैं, अब दोबारा फिर तबलीग के लिए निकल रहे हैं। तो रसूल आवाज़ देते हैं, बेटा मैं थक कर आता हूँ, तुम्हें देखता हूँ तो फिर मेरा हौसला बढ़ जाता है ना, मेरे अंदर एक ताकत पैदा हो जाती है तुम्हें देखने के बाद, लिहाजा फिर मैं तबलीग के लिए निकलता हूँ। तो ये कवामा इस एतबार से है कि साबित कदम रहकर एक कदम पीछे जो ना हटे उसको कहा जाता है। तो हर इबादत में शहजादी कौन है साबित कदम रही। अच्छा, उसके बाद देखें ये मामूली बात नहीं है ना, 9 साल की उम्र है शहजादी कौनैन की, मौला कायनात से शादी हो जाती है हजरत जहरा की। जैसे ही मौला कायनात से शादी होती है तो जाहिर सी बात है कि उसके घर में जा रही हैं शहजादी कौनैन, जहां फख्र व फाका है, 3 वक्त की रोटी सही से नहीं मिलती है बज़ाहिर शहजादी कौनैन को, अच्छा लिबास वहाँ नहीं मिलता। तो औरतें, मदीने की औरतें आके ताने देती थीं शहजादी कौनैन को कि आपके बाबा ने आपके साथ इंसाफ नहीं किया, अच्छा नहीं किया। कहा क्या हुआ? कहा कमसिनी के आलम में आपकी शादी हुई लेकिन उसके बाद ऐसे घर में भेज दिया कि जहाँ ना आपको रोटी मिलती है ना लिबास मिलता है। तो ये मक्के की औरतें नहीं हैं जो काफिर औरतें हैं रसूल को, रसूल की बेटी को ताना दे रहे हैं, ये मदीने की औरतें हैं जो इस्लाम ला चुकी हैं, रसूल का कलमा पढ़ने वाली ख्वातीन हैं, वो आके शहजादी को ताना कसती हैं कि रसूल ने आपके साथ ठीक नहीं किया। ये बात आकर शहजादी कौनैन रसूल के सामने पेश करती है कि बाबा मदीने की औरतें इस तरीके से मुझे ताना देती हैं। तो रसूल ने कहा वो औरतें झूठ बोल रही हैं। कहा क्यों? कहा बेटा वो और मदीने की औरतें क्या कहती हैं कि आपके बाबा ने ठीक नहीं किया। जाओ उन औरतों से कह दो कि ये काम मेरे बाबा ने नहीं किया है। क्यों? कहा इसलिए कि बेटा तुम्हारी शादी मैंने नहीं करवाई है, खुदा ने करवाई है, है ना। तो जाओ उनसे कह दो कि ये खुदा की मर्जी है कि ये अली मेरा शरीक हयात रहे। तो बहरहाल कवामा यानी साबित कदम रहकर जिसने इबादत की हो। और एक लकब, बस तर्जमे की हद तक एक और लकब है शहजादी का, वो अतूफा यानी बहुत ज़्यादा मोहब्बत करने वाली, औलाद के मुकाबले में हद से ज़्यादा। एक माँ जो मोहब्बत करती है आमतौर पर बे इंतहा मोहब्बत शहजादी कौनैन अपने बच्चों से, अपनी औलाद से, इसी तरीके से बाप से भी बे इंतहा मोहब्बत और शौहर के साथ भी बे इंतहा मोहब्बत। उसका सबूत इस तरीके से दिया कि खुद मौला कायनात ने शहजादी से पूछा कि शहजादी इतने साल हो गए हमारी शादी को, आपने आज तक एक भी चीज़ का मुझसे मुतालबा नहीं किया। तो शहजादी की ये मोहब्बत का आलम देखिए। शहजादी ने कहा मैंने मेरे बाबा से सुना है, मेरे बाबा ने कहा था कि फातिमा कभी अली से किसी ऐसी चीज़ का तकाजा ना करना कि जो अली उसे अंजाम ना दे सके, है ना। तो ये एक फार्मूला है कि कामयाब जिंदगी कैसे गुजारी जाती है। तो हद से ज़्यादा जो मोहब्बत करती है, चाहे वो अपने बच्चों के मामले में हो, बाप के मामले में हो, या अपने शौहर के साथ उसका सलूक हो, उसे अतूफा कहा जाता है। खुदावंद आलम की बारगाह में दुआ है, खुदावंद आलम हम सबको शहजादी कौनैन की मारिफत हासिल करने की तौफीक अता फरमाए और
ساتھ ساتھ شہزادی کی سیرت طیبہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين۔ اللهم صل على محمد وآله محمد۔